Hello, you're watching the network Connecting State in One News. I'm Atter Bengya. So let me start with a quote today. In an ocean filled with male-dominated political paradigm, there only exist few drops of female political participation. Yes, our political system is paralyzed, polarized, and self-interested. The issue-based politics, the issue-based government no longer exists in our state, Arunachal Pradesh. It's all about money-based, and it has a record of a history about it. So this time, the political narration has to be changed so as to bring a change in such ongoing disrupted political paradigm. We have a women MP candidate this time. She is lauded by many, praised by many, a woman of inspiring the youth, especially to the women, with an inspiring character. She is Toko Sheetal Ma'am, an aspiring MP candidate from Western Parliament. So let's see what the 2024 election decide, whether it's gonna be government versus the public, because she is a public's leader. Right now we are here at Talo for the 52nd Talo Nyokum celebration 2024. Meanwhile, the kickoff ceremony of games and sports underway today, graced by chief guest Toko Sheetal, who is a spokesperson of GSP. So here's a report.
So joining with me is ma'am Toko Shitil ma'am. She is the spokesperson of GSP and also the MP candidate from the Western Parliament. So ma'am, you are going to change the entire narration or political dynamic in Arunachal Pradesh, being the second woman to be an aspiring candidate for MP election. So what's your remarks on that? How is your campaign going on so far, ma'am? Dear Atar, thank you so much for your question, and thank you so much for being here with us today at Talo General Ground, Talo, because we are celebrating here our Nyokum festival. Mm-hmm. First of all, it's not like a electioning campaigning. Mm-hmm. Because it is a high time people of Arunachal Pradesh has got realized that no, because this is a high time we need to change. We need to change our system. Mm-hmm. So to change the system, we must opt for a better one. Mm-hmm. No doubt the present incumbent is not at all bad, but then still people are looking for the better one. Mm-hmm. So this is the need of our call of people. It's the only people's demand. Mm-hmm. That they want me to see there inside the Parliament House. Mm-hmm. That is the only wish. So I cannot change anything. I don't force any special power. Mm-hmm. But still I believe that if we try together, mm-hmm. if we do hard work, then one day surely we will bring some changes in our system. That is my belief. Ma'am, as we look into the political paradigm of Arunachal Pradesh and entire India as concerned, the participation of male politician dominates the women politician. There are a few drop of women political participation in election, especially in MLA, MP, any kind of election. So you being a very prominent women personality and lauded by many, you are a people's leader. So what would be your message to the women who are watching you right now, and how do you justify this ki women ko bahut kam se matlab participate karne ko milta hai election mein? Yeah, actually main is sawal ka jawab hindi mein dena pasand karungi kyunki most of the mera jo audience hai wo I think they are more comfortable in hindi rather than english. To is sawal ka jawab ye hai ki sabse pehle ye bahut garv ki baat hai ki hum mahila hai jo hai, hum mahilaon se hi srishti chalti hai aur hum mahilaon pe hi srishti simit hoti hai. Kyunki ghar mein agar mahila nahi hogi to bacche paida nahi honge, aur bacche paida nahi hogi to jansankhya nahi badhegi, abadi nahi badhegi. To sansarik jo ek prakriya hai isko chalane mein sabse bahut bada योगदान और हाथ अगर है तो वो महिलाओं का होता है. तो इसीलिए हम महिला कभी माँ है तो कभी दीदी है, कभी बहन है, कभी पत्नी है, कभी बेटी है, कभी बुआ है, कभी मामी है, कभी मौसी है. तो ये सच्चाई है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है. और मैं चाहती हूँ कि जितने भी हमारे भारतवर्ष में जितने भी नारियाँ हैं, जितने भी नारी जनजाति के लोग, जितने भी महिला विभाग के लोग हैं, वो सब कदम से कदम मिलाकर आगे निकले, आगे बढ़े. क्योंकि मैं एक शीतल हूँ बट मेरे अनेक रूप है. अनेक रूप, मैं शीतल किसी की बेटी हूँ, मैं शीतल किसी की माँ हूँ, मैं शीतल किसी की पत्नी हूँ, मैं शीतल किसी की दीदी हूँ, मैं किसी की बहन हूँ. तो मतलब अगर मैं एक शीतल निकलती हूँ तो मेरे साथ हजारों रिश्ते भी निकलते हैं. तो हजारों रिश्तों से मैं गिरी हुई हूँ. आज मैं एक महिला हूँ तो अगर मैं आज खड़ी हूँ राजनीति के गलियारे में, सबके सामने पब्लिक की, जनता की आवाज बन करके, जनता का रिप्रेजेंटेटिव बन करके अगर मैं खड़ी हूँ, तो इसका मतलब हमें अपने आप में ही एक महिला में बहुत शक्ति होती है. और ये दुर्भाग्य की बात है कि भारत देश में महिलाओं का पार्टिसिपेशन बहुत कम होता है. मैं चाहूंगी कि हमारे संविधान में भी लिखा है कि महिलाओं को बराबरी का दर्जा देना चाहिए. तो वो बराबरी का दर्जा उसमें नहीं कि हम पुरुषों को चैलेंज करें, बल्कि इसलिए कि पुरुषों को मजबूत करने में हम महिलाएं अपनी हाथ को कदम से कदम मिलाकर अपनी पुरुषों का हम योगदान करें, उसके साथ में हम समर्थन दें. तो इस सिस्टम को, इस समाज को, इस कंट्री को, हमारे स्टेट को मजबूत करने के लिए, चाहे वो सोशो इकोनॉमिक हो, चाहे वो पॉलिटिकल प्रोग्रेसिव हो, या फिर बहुत सारी अन्य क्षेत्रों में भी, अगर समाज को मजबूत करना है, हमें एक अच्छा भविष्य चाहे, तो महिलाओं को आगे मैदान में भेजना चाहिए. और आज के डेट में दुर्भाग्य की बात है कि 33% वुमेन रिजर्वेशन का जो बिल है,
पिछले कई डिकेड से यूपीए का जब सरकार था भारत देश में, तब भी यूपीए वालों ने भी बोला था कि महिलाओं का जो 33% है उसको लागू किया जाएगा लोकसभा और विधानसभा के लिए. ऑलरेडी इट इज इम्प्लीमेंटेड इन पंचायती राज इलेक्शन, बट स्टिल ये अभी भी पेंडिंग है लोकसभा और विधानसभा के लिए. इस बार नरेंद्र मोदी जी के सरकार ने जब लोकसभा से इसको पास किया और राज्यसभा तक पहुंचाया, हम बहुत खुश हो रहे थे कि हम महिलाओं के लिए भी अच्छी खबर आ रही है. लेकिन दुर्भाग्यवश वहां पर फाइल जाकर के फिर अटक गई. एक कंडीशन ये रखा कि पहले सेंसस होगा, फिर हमारा जो है हमारा ये क्या बोलता है, सेंसस के बाद में हमारा कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज हम उसको फिर छानेंगे, उसके बाद में 33% को हम महिलाओं के लिए हम उसको नियुक्ति देंगे कि नहीं देंगे, ये फिर अटका के रख दिया. तो गोल गोल घुमा के जलेबी जहाँ से शुरू हुई वहाँ पे आके ख़त्म हो गई. तो इसलिए ये बहुत दुर्भाग्य की बात है. चाहे कुछ भी हो, जो भी हो, मैं तो सबसे गुजारिश करूँगी कि अपने माता पिता, जितने भी हमारे पितृ समाज के लोग हैं, चाहे वो पिताजी हो या भाई हो या भैया हो, महिलाओं को कभी कम आंकड़े में आप लोग मत आंकिएगा, क्योंकि महिलाएं हैं जो एक परिवार को संजोती है, महिलाएं हैं जो एक समाज को एक साथ में लेकर के चलती है. महिलाओं को दिल से प्यार कीजिएगा, खुले मन से प्यार कीजिए और आशीर्वाद दीजिए. अपनी बेटी को, अपनी बहू को घर से बाहर निकाल कर राजनीति में भी उसको बराबरी का हिस्सेदारी बनाइए और अपने समाज को आगे ले जाने के लिए उसको एक मौका जरूर दीजिएगा. ये मेरा अपील है. थैंक यू. अभी एज वी लुक इन टू द scenario of women all over the world and even in Arunachal Pradesh, rape case bahut sara ho raha hai, and then genocide has increased during the COVID time, and women are vulnerable, and child are also not safe anymore. So what would be your ideology for the upliftment of women section of the society? देखिए, इसके लिए हमको थोड़ा सा सख्ती बरतना पड़ेगा. हमारा जो भी होम डिपार्टमेंट है या फिर जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर है, इनको थोड़ा सख्ती बरतना पड़ेगा कि रेप एक बहुत ही घिनौना एक अपराध है जो कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण होना नहीं चाहिए. किसी भी व्यक्ति के उसके इच्छा के विरुद्ध में, अगर उसके कंसेंट के अगेंस्ट में जाकर के अगर आप किसी के साथ में जबरदस्ती करते हो, तो वो ऑटोमेटिकली उसको रेप कहा जाता है. उसमें उम्र नहीं देखा जाता, चाहे वो माइनर हो या फिर मेजर हो, जो भी वाट एवर द एज ऑफ द विक्टिम. लेकिन इसको रोकने के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग विल और स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है. जो भी कोई सरकार में, हमारे राज्य में हो या फिर हमारे देश में हो, जो भी कोई पार्टी सत्ता दल सरकार में बैठे, उनसे भी मैं गुजारिश करती हूँ कि एक सख्ती बरतिए, एक एग्जाम्पलरी पनिशमेंट अवार्ड कीजिए, सो देट कि अगला बंदा वो गलती करने से पहले 1000 बार सोचे. और ख़ास करके हमारी वुमेन सिक्योरिटी को लेकर के, हमारी महिला के प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मैं यही कहूँगी कि जितना हो सके सख्त से सख्त कानून का आप लोग वहाँ पे हमारे असेंबली में जब भी सेशन चलते हैं, आप एक लॉ अडॉप्ट कर सकते हैं, लॉ अमेंड कर सकते हैं, आप एक ऑर्डिनेंस पास कर सकते हैं, ताकि कोई भी अगला बंदा कोई भी गलत काम करने से पहले वो इतना अपने आप को पहले 1000 बार परख ले इजिली. क्योंकि आज के डेट में कोई भी रेप करके निकल जाता है और सरकार जिसके साथ में मिला हुआ हो जाता है, वो पीछे से कुछ ना कुछ होम मिनिस्टर या फिर ऑफिसर वाट एवर IGP DG SP OC किसी से भी बात करके वो लोग जब इंक्लाइन होता है तो आराम से छूट जाता है. तो ये हम लोगों को असावधानी नहीं बरतनी चाहिए, हमें पूरी सावधानी बरतनी है और अपनी बेटियों की, अपनी माताओं की रक्षा करना चाहिए. बहुत ज़रूरी है. अगर मुझे पब्लिक ने मैंडेट करके मुझे पार्लियामेंट हाउस के अंदर भेजा, तो मैं ज़रूर इस विषय पर भारत की सरकार के साथ में मैं वहाँ चर्चा करूँगी पार्लियामेंट हाउस के अंदर में, पूरे भारत देश के लिए इस सख्ती नियम का लागू करने के लिए. मैं अपनी तरफ से पहला अपील पिटिशन मैं यही डालूँगी. मैम, यू आर अ वॉइस ऑफ मिलियंस people like you. You are, as I have stated, you are people's leader. You are quite inspiring. So जो आपको देख रहे हैं उसको last remarks क्या देना चाहोगे? Election भी आ रहा है. रिगार्डिंग इलेक्शन तो मैं इतना ही कहूँगी, वेरी सिंपल इन ए सिंगल वर्ड, दैट आई एम तोको शीतल इज नॉट द कैंडिडेट ऑफ एनी मल्टी मिलियनियर बिजनेस कम्युनिटी और वाट एवर पोलिटिकल बैकग्राउंड, बट द तोको शीतल इज द कैंडिडेट ऑफ लीडर ऑफ अरुणाचल कॉमन पब्लिक. एंड दिस इलेक्शन 2024 इलेक्शन द बैटल विल बी इन बिटवीन रूलिंग पार्टी कैंडिडेट एंड अरुणाचल पब्लिक कैंडिडेट. तो देखते हैं रूलिंग पार्टी का कैंडिडेट जीतता है ना अरुणाचल पब्लिक का कैंडिडेट जीतता है. लेट्स सी. थैंक यू सो मच मैम फॉर जॉइनिंग विद अस. थैंक यू मेडिया पिटर्निटी. आप लोग को यहाँ हमारा तालोन्यकुम यहाँ पे आके आप लोग कवरेज कर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. इसके साथ साथ हमारा आज
तालोन्योकुम सेलिब्रेशन आज से हमारा गेम्स एंड स्पोर्ट्स का किकअप हो चुका है, अभी जस्ट ख़त्म हुआ है। इसमें गेम्स एंड स्पोर्ट्स का किकअप करने के लिए हमारा तोको शीतल मैम, उनसे हम चीफ गेस्ट बुलाया था। इसका साथ में हमारा ऑल तालो ऑर्गेनाइजेशन का प्रेसिडेंट तोको लालन, इसका साथ में गेस्ट ऑफ ऑनर का हिसाब से आया था। तो आज हमारा खेल आज से शुरू हो रहा है, आज से 26 तक हमारा तालोन्योकुम सेलिब्रेशन जारी रहेगा, 26 का हमारा समाप्त हो जाएगा। और इसके साथ हम वही उम्मीद करते हैं हमारा जितना भी तालो सिरिब ने इंटायर निशी बेल्ट में ये न्योकुम सेलिब्रेशन हर जगह में हो रहा है, उसके लिए हम लोग तालो न्योकुम का कमेटी की तरफ से हम सबको बेस्ट ऑफ लक और बेस्ट विशेस एंड हैप्पी न्योकुम सेलिब्रेशन 2024 सभी हमारा निशी जनजाति को हम विश दे रहा हूँ तालोवासियों की तरफ से। सर, यू बीइंग द चेयरमैन, एक सवाल करना चाहेगा, जैसे कि आज का जो भी फेस्टिवल होता है कमर्शियलाइज्ड हो गया, तो अभी यहाँ न्योकुम होने वाला फॉर ऑब्वियस टोल तो बिठाया जाएगा, तो उसका जो प्राइस है वो मतलब वोकल फॉर लोकल का नाम से बहुत स्काई रॉकेटिंग है, तो आप इसको कैसा इन्विजिलिएट कर रहे हैं एज ए चेयरमैन? देखिए उसमें मैडम हमारा या मैं बहुत न्योकुम में कोई कोई जगह पे बहुत ये कमर्शियल का बहुत कर रहा है, लेकिन हमारा यहाँ पे तालो पे लेकिन हमारा इतना यहाँ ये अल्कोहल ये वगैरह बिजनेस ये हमारा यहाँ पे नहीं चलता है, क्योंकि हमारा यहाँ में तालो में यहाँ पे 99% हमारा यहाँ में क्रिश्चियनिटी हमारा बिलीवर है, इसलिए हमारा ये अल्कोहल का वगैरह ये सब नहीं चलता है। तो हमारा ये लोकेलिटी या ऑर्गेनिक हमारा या ये स्टॉल तो खुलेगा, काल परसों से खुलेगा, यहाँ में हम लोग यहाँ में आराम से या आने वाला यहाँ में इंजॉय कर सकता है, खा सकता है। प्राइस अफोर्डेबल होगा? हाँ, प्राइस अफोर्डेबल होगा, हम लोग कमिटी हम लोग उसको पिसिशन कर देते हैं, वही है। तो लास्टली हम वही है हमारा आज का चीफ गेस्ट हमारा शीतल मैडम, इस बार वो GSP में कॉन्टेस्ट करने जा रहा है MP वेस्टर्न पार्लियामेंट के लिए ना, तो मैं विश करता हूँ हमारा तालो का वासियों का तरफ से और न्योकुम का तरफ से हम उम्मीद करता हूँ इस बार वो पक्का जीत होगा। हम तालो हमारा पूरा 100% हम बूथ कस करेंगे इसके लिए, और हमारा और मैडम को भी विश करता हूँ आप ये समय पर आप कहीं में भी इन्वाइट करने से भी जाके आप सभी को न्योकुम के लिए विश करने के लिए आपका जर्नी अच्छा हो जाइए। थैंक यू सो मच। थैंक यू सर।